Assalamualaikum students of class 2, how are you all? I hope that you all are fine and doing great at your homes. Let's start today's lesson with the date and day. What is the date today, Usama? Yes, today is 27th of May 2021, and what is the day today? It's Thursday. Now, who will tell me that what we have done yesterday? Yes, Bilal. हमने कल क्या किया था? Very good. We have done the reading of unit number 3. We started a new chapter, unit number 3. Yes, Mois. The mice and the elephants. Very good. As you all know that we have done the reading of page number 21, and today we have to continue from page number, we have done the reading of page number 20, and today we have to continue with the page number 21. Before starting the reading, I want all of you to remember the rules of reading. मैं चाहती हूँ कि आप सब अपने mind में जो reading के rules हैं उनको याद रखें. What is the rule of reading? Yes, Azan. Very good. Whenever you are reading, you have to make sure that you take a half pause. On the comma, जहाँ पे भी किसी sentence में कोई comma आएगा तो वहाँ पे आपने half pause लेने, और जहाँ भी sentence में कोई full stop आएगा तो वहाँ पे आपने एक सांस लेनी है, थोड़े के लिए रुक जाना. This is the first rule of reading. And to improve your accent, you have to follow the rules of phonics as well. आप लोगों ने phonics को भी follow करना है ताकि आप लोग अपने accent को improve कर सकें. और phonics related कौन से आपके पास? T, P, C. अगर आप बाकी सब लेटर्स को नहीं, लेकिन अगर सिर्फ इन चार लेटर्स के साउंड्स को फॉलो कर लें तो भी आपका एक्सेंट काफ़ी हद तक इम्प्रूव हो जाएगा. ठीक है, दिस इज़ व्हाट आई गारंटी. ऑब्वियसली हमें फोनिक्स के लिए सारे रूल्स फॉलो करने चाहिए, फोनिक्स के सारे लेटर्स के साउंड्स को हमें फॉलो अप करना चाहिए, लेकिन अगर आपको सारे साउंड्स याद नहीं रहते तो कम से कम आप इन फोर लेटर्स से अपने एक्सेंट को इम्प्रूव करने के, तो आप इनकी साउंड्स को जौन सा है वो यूज़ करना स्टार्ट करें. उससे क्या होगा कि आप लोगों का जौन सा है वो एक्सेंट ऑटोमेटिकली इम्प्रूव होना शुरू. चलें स्टूडेंट्स, लेट्स कंटिन्यू आवर रीडिंग टुडे. लेट्स डू अ लिटिल रिवीजन ऑफ व्हाट वी हैव रेड यस्टरडे इन द चैप्टर एंड देन वी विल कंटिन्यू. ओके. Once upon a time, a king lived in a fine stone palace. After many years, the king grew old and died. Everyone left the palace. Slowly, the walls fell down, and soon, only the floors were left. एक दफ़ा का जिक्र है कि एक बादशाह एक बहुत बड़े पत्थरीले महल में रहता था. कुछ सालों बाद
जो बादशाह है वो बूढ़ा हो गया और मर गया। हर किसी ने वो पैलेस यानी कि वो महल छोड़ दिया। स्लोली आहिस्ता आहिस्ता वो दीवारें गिरना शुरू हो गई और फिर पीछे सिर्फ क्या बचा? What was left? Only the floors were left. सिर्फ जमीन, सिर्फ फर्श वहाँ बाकी बचे। Now, in the cracks of the floors lived hundreds of mice. अब उस जमीन की दरारों में जौन से हैं सैकड़ों की तादाद में कौन रहते थे? चूहे रहते थे। Very good. They lived with their sons and grandsons, their grandsons and their grandmothers, and they were all very comfortable. They played games, had festivals and marriages, dramas and feasts. They were all very happy. अब वो किसके साथ रहते थे? किसके साथ रहते थे वो? Yes, they lived with their सन्स अपने बेटों के साथ, ग्रैंड सन्स अपने बच्चों के साथ, ग्रैंड फादर्स ग्रैंड मदर्स यानी कि जो हमारे पेरेंट्स के पेरेंट्स होते हैं उनके साथ, और वो सब बहुत कंफर्टेबल थे, कुछ हंसी खुशी रह रहे थे। ठीक है, उनकी गेम्स होती थी, फेस्टिवल्स होते थे, उनकी मैरिजेस होती थी, वो ड्रामास करते थे, उनकी दावतें होती थी, एवरीथिंग वॉज वेरी गुड, दे वर ऑल वेरी हैप्पी। तो जब वो सब खुश थे तो व्हाट बैड कुड हैपन? लेट्स सी। नियर द पैलेस वाज अ लार्ज लेक। वन डे इन द हॉट वेदर द एलिफेंट किंग केम देयर विद हिज हर्ड टू ड्रिंक वाटर। द होल हर्ड वॉक्ड ऑल ओवर द फ्लोर्स ऑफ द पैलेस। दे किल्ड मेनी ऑफ द माइस। Oh my god, it's sad. Near the palace was a large lake. Palace yani ke mahal ke kareeb ek badi si lake thi, theek hai? One day, ek din in the hot weather, garmi ke mausam mein, the elephant king came here with his herd to drink water. Herd kya hota hai? What is herd? What is herd? Yes, Abdul Hadi. Very good. Herd hota hai, yani ki koi bhi wild animals jo ki ikatthe rehte hain ek group ki tarah. Ab elephant apne baki saathiyon ke saath jaun sa hai palace se guzarta hua jaun sa hai nadi se pani peene ke liye aaya. लेकिन जब वो पैलेस के फ्लोर्स के ऊपर से गुजरा तो उसने उन्होंने कई चूहों को मार डाला। कैसे? ऑब्वियसली एलिफेंट्स आर वेरी हैवी, वो बहुत ही बड़े होते हैं, दे आर वेरी बिग एंड हैवी। तो और आपको पता है कि चूहे तो बिल्कुल छोटे से होते हैं, दे आर वेरी स्मॉल, राइट? तो उन एलिफेंट्स ने बहुत ज़्यादा माइस को जौन सा है वो किल कर दिया। The mice were very sad. They held a meeting. These elephants will kill us all. They cried. What shall we do? अब वो जो माइस थे, वो चूहे थे, वो बहुत ज़्यादा sad थे, अफसरदा थे। उन्होंने एक मीटिंग रखी और उस मीटिंग में कहा कि जो हाथी हैं, कि एलिफेंट्स हैं, ये तो हम सबको मार डालेंगे, हमें क्या करना चाहिए? Some of the mice went to the elephants. They said, Oh friends, we live under the palace floors. If you walk over the floors on the way to the lake, you will kill us all. Please go along another path. One day we may help you. अब माइस एलिफेंट्स के पास गए। उन्होंने एलिफेंट्स से जाके क्या कहा? What did they say? उनमें से कुछ चूहे जौन से हैं वो एलिफेंट्स के पास गए और उन्होंने जाके कहा, they said, Oh friends, प्यारे दोस्तों, We live under the palace floors. हम इस पैलेस की ज़मीन के नीचे रहते हैं. If you walk over the floors on the way to the lake, अगर तुम नदी यानी कि लेक के पास जाने के लिए इन फ्लोर्स पर से गुजरोगे तो तुम हम सबको मार डालोगे. Please go along another path. उन्होंने उनसे रिक्वेस्ट की कि प्लीज़ आप किसी और रास्ते से होकर जौन सा है वो लेक पे जाएं. One day we may help you. अगर आप ऐसे करें तो क्या पता हम भी किसी दिन आपके काम आ सकें, यानी कि आपकी
मदद कर सकें। अब चूहों ने रिक्वेस्ट की, लेट्स सी अब एलिफेंट्स का क्या रिस्पॉन्स होता है, राइट? द एलिफेंट किंग एंड हिज हर्ड लिसन्ड टू द माइस एंड एग्रीड टू यूज अनदर पाथ। अब जो एलिफेंट किंग था, द किंग वॉज गुड। अब एलिफेंट और उसके हर्ड ने चूहों की जौन सी है बात सुनी और फिर वो कोई और पाथ यूज़ करने के लिए मान गए, यानी कि उन्होंने अग्री किया कि अब वो कोई और रास्ता यूज़ करेंगे। ओके, वन डे द एलिफेंट किंग एंड हिज हर्ड वर ट्रैप्ड इन द फॉरेस्ट बाय सम हंटर्स। दे वर टाइड अप विद रोप्स। लकीली वन ऑफ द एलिफेंट्स एस्केप्ड द ट्रैप। अब क्या हुआ, व्हाट हैपेंड? वन डे, एक दिन, द एलिफेंट किंग एंड हिज हर्ड वर ट्रैप्ड इन द फॉरेस्ट बाय सम हंटर्स। एक दिन जो एलिफेंट किंग है और उसका जो पूरा हर्ड था वो सब ट्रैप हो गए, यानी कि फंस गए फॉरेस्ट में। उनको किसने ट्रैप किया था? कुछ हंटर्स ने। हंटर्स कौन होते हैं? जो जानवरों का शिकार करते हैं, उनको पकड़ते हैं, उनको ट्रैप करते हैं, उनको हंटर्स कहते हैं, शिकारियों को हंटर्स कहते हैं। अब दे वर टाइड अप विद रोप्स, वो सब रस्सी से बंधे हुए थे। लकीली, खुशकिस्मती से, वन ऑफ द एलिफेंट एस्केप द ट्रैप। उनमें से एक एलिफेंट जौन सा है वो ट्रैप में से निकल आया, वहां से भाग निकला। ठीक है, लकीली वन ऑफ द एलिफेंट्स एस्केप द ट्रैप। उनमें से एक एलिफेंट जौन सा है वो ट्रैप से बाहर निकल आया। सो व्हाट हैपेंड नेक्स्ट? ही रैन थ्रू द फॉरेस्ट एंड कॉल्ड द माइस। अब वो जंगल में से दौड़ता हुआ गया और जाके उसने चूहों को बुलाया। हंड्रेड्स ऑफ माइस केम टू हेल्प द एलिफेंट। अब सैकड़ों की तादाद में चूहे आए क्या करने के लिए? यस, दे केम टू हेल्प द माइस। वो चूहों की मदद करने, सॉरी, वो एलिफेंट्स की मदद करने के लिए आए। हंड्रेड्स ऑफ माइस केम टू हेल्प द एलिफेंट्स। दे बिट थ्रू द रोप्स एंड द एलिफेंट्स वेंट फ्री। अब क्या किया उन चूहों ने आके? उन्होंने, अब आपको पता है कि जो माउस हैं उनके टीथ जौन से वो बहुत ज़्यादा शार्प होते हैं, तो उन्होंने अपने टीथ यूज़ करते हुए उन रोप्स को बाइट किया, उसको रस्सी को काटा और एलिफेंट्स को फ्री किया, उनको आज़ाद करवा दिया। द एलिफेंट्स थैंक द माइस। अब जो एलिफेंट्स थे उन्होंने चूहों का शुक्र अदा किया, उनको शुक्रिया कहा, उनको थैंक यू बोला। इन दे रिमेंबर्ड द सेइंग, और उन्होंने ये बात जौन सी है वो याद रखी, मेक फ्रेंड्स, ऑलवेज मेक फ्रेंड्स, हाउ एवर स्ट्रॉन्ग और वीक। यानी कि उन्हें ये बात याद थी कि दोस्त बनाओ, हमेशा दोस्त बनाओ, चाहे वो दोस्त जौन से हैं वो स्ट्रॉन्ग हो या वीक हो। मतलब यू ऑलवेज हैव टू डू फ्रेंडशिप, आपको हमेशा दोस्ती करनी चाहिए, और कभी भी दोस्ती ये सोच के नहीं करनी चाहिए कि पता नहीं जो नेक्स्ट पर्सन है वो स्ट्रॉन्ग है या वीक है, ठीक है, और ये सोच के भी नहीं करनी चाहिए कि वो अपेरेंस में कैसे हैं, वो रहने सहने में कैसे हैं, ठीक है। तो यू शुड ऑलवेज मेक फ्रेंड्स, आपको दोस्ती करनी चाहिए, एंड यू शुड ऑलवेज ट्राई टू हैव अ गुड इम्पैक्ट ऑन योर फ्रेंड्स। ओके, सो व्हाट यू हैव लर्नड फ्रॉम द चैप्टर, यू ऑल आर गोइंग टू शेयर योर रिव्यूज़ विद मी। आप लोगों ने चैप्टर से क्या सीखा, वट मॉरल यू हैव लर्न फ्रॉम इट, आप लोगों ने मुझसे शेयर करना है। जस्ट राइट वन और टू लाइन्स एंड सेंड इन द व्हाट्सएप ग्रुप्स। अपना नेम लिखें, ठीक है, राइट योर नेम एंड देन राइट द चैप्टर नंबर, चैप्टर टॉपिक, एंड देन राइट इन वन और टू लाइन्स वट यू हैव लर्न फ्रॉम द स्टोरी। आप लोगों ने स्टोरी में से क्या सीखा है? आप अपने कैरेक्टर्स यूज़ कर सकते हैं, माइस से आपने क्या सीखा, आपने एलिफेंट से क्या सीखा, या देयर वाज समथिंग एल्स दैट अट्रैक्टेड यू, जो आपको चैप्टर में चीज़ इंस्पायरिंग लगी, अच्छी लगी, आपको लगा कि नहीं दिस वाज डिफरेंट, आई हैव लर्नड दिस जस्ट बिकॉज ऑफ दिस, तो आप उसको भी शेयर कर सकते हैं, यू कैन शेयर दैट एज वेल।
Okay, so do share your experience, whatever you have learned from the story. I'll be waiting for your response. Take good care of yourselves. Till the next lesson, stay home, stay safe. Allah Hafiz.